लास्ट ब्लैकबेरी स्मार्टफोन में 2018 के अंदर आया था। ये था ब्लैकबेरी की 2। अब ब्लैकबेरी ऑनवर्ड मोबिलिटी के अंदर है और उन्होंने कहा था कि वो 2021 के अंदर ब्लैकबेरी का 5G स्मार्टफोन लॉन्च करेंगे। तो TS डिजाइनर ने उसे विजुलाइज करके आपके सामने लाए हैं ब्लैकबेरी पासवर्ड 2 डिजाइन। आइए देखते हैं लेट्स गो डिजिटल और TS डिजाइनर द्वारा बनाए गए इस बेहतरीन कंसेप्ट डिजाइन को। अगर आपको ऑनवर्ड मोबिलिटी के बारे में नहीं पता तो आप उसकी जानकारी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। क्या आप इसे लेना चाहेंगे? आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।